नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में आप सब दोस्तों का फिर एक बार दिल से स्वागत है। दोस्तों, मैं दीपक कुमार आज लेकर हूँ असीम जे सिरप के बारे में। दोस्तों, इस सिरप की मैं पूरी जानकारी दूंगा। ये कौन कौन जो बीमारी में यूज किया जाता है, इसका डोजेस, यूजेस और इसका साइड इफेक्ट्स। दोस्तों, वीडियो के अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह आपको जो मेडिसिन का रिव्यू यहाँ पर देखने को मिलेगी। बात करते हैं दोस्तों एचएमजे की कंपनी के बारे में। दोस्तों, इसका जो प्रोडक्शन करती है आरोग्य जो फार्मास्यूटिकल से प्रोडक्शन करती है, जो एक बेस्ट होम्योपैथी मेडिसिन कंपनी है। दोस्तों इसका प्राइस की बात करें 95 इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी होम्योपैथी मेडिसिन स्टोर से आपको मिल सकती है। दोस्तों इसका जो 100 ml एक जो प्लास्टिक डब्बे में दिया गया है। बात करते हैं दोस्तों इसका जो कंपोजिशन की। दोस्तों यहाँ जो होम्योपैथी में अदरक और तुलसी के पत्ते में जो मिक्स करके ऐड किया गया है, जो कि पूरी तरह सुरक्षित सिरप है। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इस सिरप की कौन कौन जो बीमारी में यूज किया जाता है। दोस्तों ये जो सिरप खांसी के लिए बनाया गया है, जो कि देख सकते हैं फॉर कफ फॉर्मूला इसमें जो कंपनी ने प्रोवाइड की है। दोस्तों ये जो सिरप है बच्चे और बड़े सभी यूज कर सकते हैं। दोस्तों इस बात करते हैं इसका लाभ के बारे में। जैसे कि आपको किसी तरह की खांसी है, इसे आप ठीक करता है। दोस्तों आपका जो कफ सिरप, दोस्तों आपका जो किसी तरह की सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, रात में अगर आपको बार बार खांसी हो रही हो, इसे लेने से आपको बहुत ही राहत मिलेगी। दोस्तों अगर आपका छठा बच्चा है घर में, उसका अगर खांसी आ रहा है 3 साल से ऊपर बच्चे को, तो इसे आप ज़रूर डॉक्टर को दिखा के दे सकते हैं। मेरी सलाह आपने डॉक्टर को दिखा के किसी भी मेडिसिन का जो यूज करें, क्योंकि जो इसका डोज और रोगी को देख के इसका जो डॉक्टर इसका जो मात्रा तय करते हैं। दोस्तों ये सिरप की एक खास बात है ये है कि ये जो सिरप 5 साल तक इसका जो एक्सपायरी रखा गया है, या कंपनी ने इसका जो दिया है, जो कि आपको आराम से 5 साल तक इस जो सिरप को यूज कर सकते हैं। दोस्तों अगर डोज की बात करें, जो एडल्ट है यानी कि बड़े में 1 चम्मच करके दिन में 3 बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं। इसके अलावा जो छोटे बच्चे को आप 1 चम्मच करके 3 बार दिन में दे सकते हैं। पर दोस्तों याद रखें ये जो डोज अपने डॉक्टर को दिखा के ज़रूर यूज करें। दोस्तों इसका साइड इफ़ेक्ट की बात करें, हालांकि इसका जो साइड इफ़ेक्ट अभी तक देखने को नहीं मिलती है, तो इसे आप आराम से यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये थी कुछ जो असीम जे की कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर और जब मेरे बेल आइकन को प्रेस करें। फिर मिलेंगे दोस्तों, रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।